अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एमएच बैट्स एंड पैरट्स। दोस्तों इंशाल्लाह हम आज बजीज़ के हेल्थ के बारे में बात करेंगे, क्योंकि जो मौसम का फ्लक्चुएशन होता है दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है बजीज़ के लिए। वजह ये कि कल रात हमारे यहाँ हैदराबाद में पानी पड़ा था, जो रात भर पड़ा है दोस्तों। ठीक है, अभी भी फर्श पूरा गीला है। तो जो बजीज़ होते हैं ना दोस्तों, वो बजीज़ कभी भी एक मौसम में कांस्टेंट जो मौसम होता है उसमें बीमार नहीं पड़ते। जैसा कि सर्दी में ज़्यादा बीमार नहीं पड़ते और गर्मी में ज़्यादा बीमार नहीं पड़ते। ये बढ़ते हैं ज़्यादा बीमार तो बारिश की नमी के लिए। जब ये बारिश होकर जब ठंडे मौसम से गर्म मौसम या गर्म मौसम से सडनली ठंडा मौसम जब आता है दोस्तों, तो ये तभी मरते हैं। तो जब भी ये ज़्यादा बीमार पड़ते हैं तो उसका हमें ख़ास ख्याल रखना चाहिए कि जब भी मौसम का फ्लक्चुएशन हो तो हमें क्या करना है, क्या उन्हें एंटीबायोटिक दें या फिर पैरासीटामोल दें या फिर सर्दी का दें। ये चीज़ें ज़्यादातर हमारे ख़ास दोस्तों को मालूम नहीं होती है, जो नए शौकीन होते हैं। तो उनके लिए ख़ास तौर पर ये वीडियो है दोस्तों। तो जब इस तरीके की सिचुएशन आ जाए तो हमें क्या करना चाहिए और किस तरीके से दोस्तों वो सेहतयाब होते हैं, आज इंशाल्लाह इस बारे में हम इस टॉपिक पर बात करेंगे। तो टॉपिक शुरू करने से पहले दोस्तों आप लोग से अदबन गुजारिश थी, जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं उनसे अदबन गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को आखिर तक देखें। इंशाल्लाह आज इस बारे में इस अहम टॉपिक पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आपको मैं एक चीज़ दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप लोग देख रहे हैं कि ये लेक्सिन पाउडर है वीरपैक कंपनी का। तो मैं समझता हूँ दोस्तों बजीज़ की 70% बीमारियों का ये एक लौता पाउडर है दोस्तों। ये आपको सिर्फ वेटनरी शॉप्स पर ही मिलेगा, नॉर्मल मेडिकल पर नहीं मिलता दोस्तों। तो इसकी कीमत देखिए दोस्तों आप 79 रुपीज़ 10 पैसा है। ये 20 ग्राम का पाउच आता है दोस्तों। जब आप लोग लेक्सिन पाउडर यूज़ करते हैं तो ज़्यादातर वो हर चीज़ का काम करता है, एंटीबायोटिक का, सर्दी का, और इनकी इम्यूनिटी सिस्टम है वो भी बूस्ट करता है, वो भी अच्छा करता है, जिससे और इनकी सेहत में इजाफा होता है। कल हमारे यहाँ पानी अच्छा पड़ा था, मौसम ज़्यादातर सुबह के वक्त गर्म था और रात में नरम हो गया है, ठंडा पड़ गया था। तो उसके लिए मैं आज जिन्हें लेक्सिन पाउडर दे रहा हूँ। तो जब सोचा कि आप दे रहा हूँ तो एक छोटा सा वीडियो बना के आप दोस्तों में शेयर भी कर दिया जाए, उसके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो उसको देने का तरीका देख लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों सबसे देने का सबसे और आसान तरीका ये है कि आप पहले थोड़ा सा पानी इस बर्तन में ले लें, ज़्यादा ना लें, थोड़ा ही लें। इसके अंदर फिर थोड़ा लेक्सिन पाउडर जो है मामूल आपकी कॉलोनी के हिसाब से डालें। दोस्तों ये लेक्सिन पाउडर का एक तरीका ये होता है कि आपको 3 दिन कंटिन्यूस देना रहता है। आज दे दिए, इसके बाद फिर 1 हफ्ते के बाद दे, ऐसा कभी ना करें। कंटिन्यूस 3 दिन दो दोस्तों, जितना आपको ज़रूरत लगे उतना ही दें। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह मैंने लेक्सिन पाउडर मिला दिया है पानी में। तो सिंपली दोस्तों आपको ये पानी में मिलाकर इसे भी छोड़ देना रहता और ये 3 दिन मिलाना रहता है आपको दोस्तों। 3 दिन पानी में देते रहें, आज दिए फिर 2 दिन का ऐसा ना करें, 3 दिन कंटिन्यूस पानी में दें। इससे इंशाल्लाह ये बजीज़ की जो इम्यूनिटी सिस्टम है, इनको जो मौसम की जो मार होती है वो आसानी से सह रहेगा दोस्तों। इसके बावजूद भी कुछ रहेगा तो आप प्रोबी बुक्स वगैरह जो देते हैं हमेशा आजकल वो जो देते रहें, उससे भी उनको काफ़ी फ़ायदा होगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप देखिए कुछ ही देर में आके बजीज़ पानी पीएंगे। और मेरी कॉलोनी में अच्छे खासे पत्ते नीचे फिर रहे हैं दोस्तों, ये तमाम के तमाम पत्ते हैं। कोने में पट्टा है दोस्तों। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। मैं जाने से पहले दोस्तों आप लोग से एक अदबन गुजारिश है कि मेरे चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जब सब्सक्राइब कर चुके हैं तो बाजू बेल आइकन अपीयर हो जाएगा, उसे प्रेस कर दें ताकि मेरा जो भी नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिल जाए। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों अहबाब में शेयर कीजिए।
तो दोस्तों इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो एक नई टॉपिक के साथ। जब तक के लिए खुदा हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।